हेलो गाइस, मेरा नाम है यश और स्वागत है आपका अपने चैनल यश के करते थे। आज हम इस बोतल से एक एयर फ्लो गन बनाने वाले हैं, तो बिना किसी देर के चलते हैं वीडियो की ओर। एक लेंगे हम बोतल, एक ऐसा वॉल, एक एयर टाइट टेप, एक पाइप और एक ऐसी लोहे की निप्पल। तो गाइस, इसको एयर टाइट करने के लिए इस टेप का यूज लेंगे हम। तो इसको टाइट बंद कर देंगे। अब एक और लेंगे, पैक कर दिया है। गाइस, ये तैयार हो चुका है। तो लेंगे बॉटल, इस बॉटल में फिक्स करेंगे ऐसे पाइप। एक लेंगे हम बॉल किसी बाइक का और उसको इस छेद में फिक्स कर देंगे। एक तरह से बॉल को लगा लेंगे और फिक्स कर देंगे फेविक्विक से। अब इसको इसमें अटैच कर देंगे। हम लेंगे कुछ पेपर्स और कुछ कीले और टेप। एक पेपर लेंगे, उसको jack it up. चलते इसमें नीचे से हवा भरने। तो गाइस, कैसा लगा आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।